अगर आप इनका अंडा भी सेल करते हैं तो अंडा ही इनका 250 रुपये का सेल हो जाएगा। तो बिल्कुल यंग ब्रीडर पेयर हैं ये, ऐसे नहीं कि ये 1-2 साल इसने पहले ब्रीड की है। ग्रीन रिंग नेक है, इसकी मार्केट वैल्यू देखी जाए तो मार्केट वैल्यू इसकी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रैन पेट्स जोन, जो कि हमेशा दी नेम ऑफ ट्रस्ट है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास आज वुड रिंग नेक फिजेंट, ग्रीन रिंग नेक फिजेंट ये मौजूद हैं ब्रीडिंग के लिए। और वीडियो मैंने पहले लगानी थी पर ये थोड़ी सी लेट वीडियो लगा रहे हैं, तो इसके लिए माजरत, क्योंकि अभी ब्रीडिंग सीजन ऑन दी पीक आने वाला है। और हमारे पास फुल ब्रीडर पेयर, इसके अलावा दूसरे फैंसी बर्ड्स भी हमारे पास मौजूद होते हैं, जैसे कि ये आप देख रहे हैं वुड रिंग नेक फेजेंट है, ग्रीन रिंग नेक फेजेंट है। ये देख लें, इसमें जितने भी आपको चाहिए होंगे, चाहे 10 पेयर चाहिए, 5 चाहिए, वुड रिंग नेक, ग्रीन रिंग नेक पेयर आपको मिल जाएंगे। और आपको इसी वीडियो में बताएंगे हमारी लोकेशन क्या है और हम आपको डिलीवर कैसे कर सकते हैं, हमारी डिलीवरी कहाँ कहाँ पे होती है, कौन कौन सी सिटी में होती है पाकिस्तान। और इसके अलावा जो मिडिल ईस्ट वाले भाई हैं या फिर यूरोपियन कंट्री वाले भाई हैं, वो भी हमसे रब्ता करते हैं बिला झिझको कि हमसे रब्ता करें, क्योंकि लास्ट टाइम भी हमारे प्रीवियस कस्टमर बहुत ज़्यादा हैं मिडिल ईस्ट से, और इसके अलावा जो यूरोपियन कंट्री है वहाँ से। और अगर कोई आना चाहता है हमारे पास, वो भी विज़िट कर ले, तो हम आपको ये वुड रिंग नेक, ग्रीन रिंग नेक के फुल ब्रीडर पेयर, जो कि फरवरी मार्च में ब्रीडिंग स्टार्ट कर देंगे, फुल ब्रीडर पेयर फरवरी मार्च में ब्रीडिंग स्टार्ट करेंगे, तो ये हम आपको दे सकते हैं। ये देख लें, ये माशाल्लाह अभी तो ये थोड़ा स्टॉक आपको दिखा रहा हूँ, जितना भी आपको चाहिए माशाल्लाह बोल दीजिएगा और ये आपको मिल जाएगा। और हमारी लोकेशन है जी, आपको बताते चलें, चक 98 ml, ये बिटवीन हो जाता है जी करोड़ फतेहपुर रोड पे, चक 98 ml। और इसके अलावा ये अगर तहसील की बात की जाए, तहसील हमारी है जी करोड़, और ये बिटवीन हो जाती है लिया और बखर के दरमियान। और इसके अलावा अगर ज़िले की बात की जाए तो ज़िला हमारा है जी लिया, तो ये बिटवीन हो जाता है मियाँ वाली और मुल्तान के दरमियान। और इसके अलावा हमारा कॉन्टैक्ट डिटेल जो आप हमें बायो में जाके ले सकते हैं, या फिर लिख लें आप, हमारा नंबर है जी, व्हाट्सअप नंबर है 0300 075 1419। और इसके अलावा हमारी कार्गो की जो फैसिलिटी है वो तकरीबन ऑल ओवर पाकिस्तान ही दस्तयाब है। और इसके अलावा हमारे पास वाइट हीरा सील में पड़े हैं, और इसके अलावा ये सिल्वर तितर वगैरह हैं, सिल्वर तितर की मोटिशन भी है, ईरानी तितर भी आपको मिल जाएंगे। और अगर किसी को मुर्गियां चाहिए अंडे के लिए, वो ही मिल जाएंगी। आपको इनकी प्राइस भी मेंशन कर देते हैं